देखिए मेरे भाई, ये महिंद्रा बोलेरो है जो है 3 पिस्टन है, पावर प्लस है। देखिए यहीं पर है। इसका इंजन देखिए मेरे दोस्त हम चढ़ा दिए हैं, तो देख रहे हैं सब कुछ कंप्लीट कर रहे हैं मेरे दोस्त। अभी देखिए पंखा उंखा लगाना है, बेल्ट वेल्ट सब कुछ चढ़ाना है मेरे दोस्त। तो मेरे देखिए सब गाड़ी में मैं सामान रखा हूँ, बोलेरो है जो पावर प्लस है। तो इसका इंजन देखिए हम लगा रहे हैं, और टर्बो कोर भी हम दोस्त मेरे नया लगा दिया हूँ सब कुछ। तो ऐसे मेरे वीडियो में बने रहिए, आपको हम सब कुछ बताते रहेंगे।